ओवैस प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। ओवैस आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज़ अपना फ़ोन उठाएं। ओवैस भाई प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। ओवैस समवन इज़ कॉलिंग यू। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है अदील और मैं लेकर आया हूँ ओवैस नाम की रिंगटोन। ओवैस आपको रिंगटोन कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। ओवैस अगर आप किसी भी नाम की रिंगटोन बनवाना चाहते हैं या कोई भी रिंगटोन बनवाना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और मेरे चैनल F9 रिंगटोन को ज़रूर सब्सक्राइब भी कर दीजिए।